हाय मैम, अगर किसी पेशेंट के जॉज में क्लिकिंग साउंड है तो डू वी नीड टू डू एनी ट्रीटमेंट? या देखो, क्लिकिंग साउंड अगर हमारे कान के आगे से आ रही है, इसका मतलब वो टीएमजे से आ रही है। दैट काइंड ऑफ क्लिक व्हेन इट कम्स अगेन एंड अगेन व्हेन वी ओपन आवर माउथ और क्लोज और व्हाइल चूइंग, दैट इज नॉट नॉर्मल। सो ऑफ कोर्स इट नीड्स अ ट्रीटमेंट और अ मैनेजमेंट। पेशेंट को लगता है सिर्फ क्लिकिंग साउंड ही तो मैनेजेबल होता है, क्यों जाना है। पेशेंट टीएमडी का हमारे पास तब आता है जब उसको मसल पेन होता है, हेडेक होता है, देन दे कम एंड क्लिकिंग साउंड उनको मैनेजेबल लगता है, बट इट नीड्स अ ट्रीटमेंट बिकॉज इफ वी आर नॉट ट्रीटिंग इट, जॉइंट है, इट कैन गो इन अ सेकेंड स्टेज और थर्ड स्टेज, जहाँ पे डिस्क डिस्प्लेसमेंट विदाउट रिडक्शन हो जाएगा या आर्थराइटिक चेंजेस आ जाएंगे, बोन इरोजन हो जाएंगे, आगे चल के माउथ अटकने का भी डर रहता है। बहुत सारी चीजें हो सकती है। सो अगर क्लिकिंग साउंड कान के आगे से आ रहा है तो इवैल्यूएट कराना जरूरी है, समझना जरूरी है क्या हम इसको मैनेज कर सकते हैं, एंड देन गेट इट ट्रीटेड।